पंडित जी हवन कर रहे होते। गोलू और शर्मीली की शादी होती है। रामू दहेज में बकरी देने के लिए लाते हैं। गोलू बकरी देखते ही बकरी के ऊपर बैठ जाता है। बकरी के कान ऐंठने लगता। शर्मीली की धोती खुल जाती। रामू गोलू के तमाचा मारता। गोलू गिर जाता। तभी गोलू बकरी को लेकर घर आ जाते हैं। शर्मीली के साथ शर्मीली को बेड से धक्का दे देता और जमीन पर सोने के लिए कहता। बकरी को बेड पर सुला लेता है। तभी गोलू सोने लगता है। दो चोर आकर रस्से में केला फंसाकर बकरी की तरफ फेंक। बकरी पीछे पीछे आ जाती है और बकरी को गोद में उठाकर दोनों चोर भाग जाते हैं। तभी गोलू जाग जाता है। इधर उधर ढूंढने लगता है। गोलू की शाली केला खाने जा रही होती। तभी गोलू आकर खा लेता है। चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें।